मम्मा को कहीं नहीं जाने देते ये बच्चे छोटे छोटे। जहाँ जाते हैं साथ में जाते हैं। किचन में जाओ तब भी साथ, बाथरूम में जाओ तब भी साथ, बाहर जाओ तब भी साथ। खाना भी नहीं बनाने देते ये गंदे बच्चे। खाना तो बनाने दे दो मुझे, साथ में रखो तुमको। मैं कितना तंग करती हो, है ना। बर्तन साफ करो तब भी इनको साथ में बिठाओ। है मिठू, साथ में बैठेगा तू? है मिठू, मिठू।